Conditional probability. Let A and B are two events associated with the same sample spaces of an experiment. Then the probability of occurrence of the event A when event B has already occurred is called the conditional probability of A. Given that B has occurred, it is denoted by probability of A upon B. Therefore, probability of A upon B is equal to probability of number of cases favorable to A and B over probability of number of cases favorable to B. That is equal to probability of A intersection B upon probability of B. Or probability of B upon A is equal to probability of B intersection A upon probability of A, which is equal to probability of A intersection B upon probability of A, because probability of B intersection B is equal to probability of B intersection A. अब conditional probability में properties क्या है? Let E and F are the events of sample spaces of an experiment. Therefore, probability of S upon F equal to probability of E upon F equal to 1. If A and B are any events of sample space S and F is an event of S, such that probability of F is not equal to 0, therefore probability of A union B upon F equal to probability of A upon F plus probability of B upon F minus probability of A intersection B upon F, and probability of A complement upon B is equal to 1 minus probability of A upon B. तो ये इसकी important definitions है. तो इसके बाद हम exercise करेंगे, question करेंगे. Exercise 13.1. Given that E and F are events such that probability of E is equal to 0.6, probability of F is equal to 0.3, and probability of E intersection F equal to 0.2. Find probability of E upon F and probability of F upon E. Since E and F are two events such that probability of E equal to 0.6, probability of F equal to 0.3, and probability of E intersection F equal to 0.2. तो अब हमें probability of E intersection F निकालना है. तो ये किसके बराबर होता है? ये है conditional probability. Probability of E intersection F upon probability of F. तो यहाँ पर इस question में probability of E intersection F कितना है? 0.2. अपॉन प्रॉबिलिटी ऑफ एफ कितना है? 0.3. तो ये होगा 2/10 अपॉन 3/10, विच इज इक्वल टू 2/10 इंटू 10/3, विच इज इक्वल टू 2/3. तो प्रॉबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ कितनी हो गई? 2/3. और प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ अपॉन ई, ये होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ इंटरसेक्शन ई अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई. अब ये प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ या प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ इंटरसेक्शन ई, ये एक ही चीज है. प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ कितना है? 0.2 अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई 0.6. तो ये हो गया मेरे पास 2/10 अपॉन 6/10, which is equal to 2/10 into 10/6. 10 or 10 cancel. 2 1s are 2, 3 2s are 6, which is equal to 1/3.
हमारे पास दोनों पार्ट आ गए, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ भी आ गई और प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ अपॉन ई भी आ गई। क्वेश्चन नंबर टू, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इज इक्वल टू 0.5, प्रोबेबिलिटी ऑफ इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू 0.32, फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी। प्रोबेबिलिटी ऑफ A upon B is equal to probability of A intersection B upon probability of B, which is equal to 0.32 upon 0.5, which is equal to 32 upon 100, 5 upon 10. Which is equal to 32 upon 100 into 10 upon 5. Which is equal to 16 upon 25. क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इक्वल टू 0.8, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इक्वल टू 0.5, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपॉन ए इक्वल टू 0.4, फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ इंटरसेक्शन बी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी। पार्ट फर्स्ट, नो दैट of B upon A, क्योंकि ये भी हमें दी हुई है और probability of A भी हमें दी है, is equal to probability of B intersection A upon probability of A, which is equal to probability of A intersection B upon probability of A। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपॉन ए कितना है? आर, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपॉन ए 0.4 इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ए 0.8। सो देयरफॉर probability of A intersection B equal to, ये multiply हो जाएगा, 0.4 into 0.8, which is equal to 4 upon 10 into 8 upon 10, which is equal to 32 upon 100। तो ये हो जाएगी probability of A intersection B इक्वल टू 0.32। ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट आ गया। अब हमें निकालना है सेकंड पार्ट, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी जो है ये 0.32 अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी 0.5। तो ये आ गया हमारे पास 32 अपॉन 100 अपॉन 5 अपॉन 10, विच इज इक्वल टू 32 अपॉन 100 इंटू 10 अपॉन 5। तो ये आ गई हमारे पास probability of A upon B is equal to 16 2s are 32 and 5 2s are 10, 16 upon 5 into 5 हो गया 25। थर्ड पार्ट है probability of A union B, probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B
minus probability of A intersection B. तो हमारे पास probability of A कितना है? Probability of A 0.8 प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ बी 0.5 माइनस प्रॉबिलिटी ऑफ इंटरसेक्शन बी 0.32 विच इज इक्वल टू 8/10 प्लस 5/10 माइनस 32/100 विच इज इक्वल टू 100 एलसीएम हो गया 10 × 8 = 80 प्लस 10 × 5 = 50 माइनस 32 विच इज इक्वल टू 130 माइनस 32/100 विच इज इक्वल टू 98/100 49/50 तो हमारे पास प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी जो है वो आ गई 49/50 क्वेश्चन नंबर 4 ट्वाइस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इज इक्वल टू 5/13 एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी इज इक्वल टू 2/5 फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इज इक्वल टू 5/13 2/1/2 which is equal to 5/26 and probability of B is equal to 5/30 तो probability of A हमारे पास कितनी होगी 5/26 होगी क्योंकि ये जो 2 है ये इधर जाके 1/2 होगी और probability of B होगी 5/13 प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी उसने दी है 2/5 अब हमें क्या निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी के लिए हमें चाहिए प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी तो हमें क्या निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी कितना है 2/5 इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना है 5/13 देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इक्वल टू इनकी मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे 2/5 × 5/13 तो 5 और 5 कैंसिल तो ये हमारे पास आ गया 2/13 तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी जो है वो 2/13 हो गया तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B तो यहाँ पर probability of A कितना है probability of A 5/26 plus probability of B 5/13 minus probability of intersection B 2/13 तो यहाँ पर एलसीएम जो आ गया विच इज इक्वल टू 26 5 प्लस 13 2 = 26 5 2 = 10
माइनस 13 टू जा 26, 2 जा 4, तो ये हो गया हमारे पास विच इज इक्वल टू 15 माइनस 4 अपॉन 26। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी इज इक्वल टू 15 माइनस 4 11 अपॉन 26। इस तरीके से उसने हमें क्वेश्चन में दिया था ट्वाइस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इज इक्वल टू 5/13। तो ट्वाइस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जो है ये 5/13 है, तो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितनी होगी 5/13 इंटू 1/2, और सिमिलरली प्रोबेबिलिटी ऑफ बी होगी 5/13, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी 2/5। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। क्वेश्चन नंबर 5, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इज इक्वल टू 6/11, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इज इक्वल टू 5/11 एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी इज इक्वल टू 7/11। फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ इंटरसेक्शन बी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपॉन बी एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपॉन ए। तो प्लीज ट्राई योरसेल्फ, इसको आप ट्राई कीजिए, अगर नहीं निकलेगा आपसे तो फिर मैं इसकी वीडियो बना के आपको सेंड कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 6, पार्ट फर्स्ट, डिटरमाइन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ। ए कॉइन इज टॉस्ड 3 टाइम्स, वेयर इज द विंड हेड डाउन थर्ड टॉस एंड एफ इज द विंड हेड्स ऑन फर्स्ट टू टॉसेस। फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ। तो इस क्वेश्चन में क्या दिया उसने कि हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ जो है वो फाइंड आउट करनी है, और ई जो इवेंट है वो हेड डाउन थर्ड टॉस है, और एफ जो इवेंट है हेड डाउन फर्स्ट टू टॉसेस है, व्हेन ए कॉइन इज टॉस्ड 3 टाइम्स। तो इसमें क्या करेंगे हम कि सबसे पहले हम सैंपल स्पेस निकालेंगे, व्हेन ए कॉइन इज टॉस्ड 3 टाइम्स। तो देयरफॉर सैंपल स्पेस व्हेन ए कॉइन इज टॉस्ड 3 टाइम्स एस इक्वल टू, यहां से देखिए ये मैंने कॉइन को एक बार, ये ट्री डायग्राम है, कॉइन को एक बार टॉस किया तो एच और टी आ गया, फिर दो बार किया तो एच एच, एच टी, टी एच और टी टी, फिर एक बार और किया हमने तो एच एच एच, एच एच टी, एच टी एच, एच टी टी, टी एच एच, टी एच टी, टी टी एच, टी टी टी। तो यहाँ पर ये फर्स्ट प्लेस है, ये सेकंड प्लेस है और ये थर्ड प्लेस है। तो क्वेश्चन में क्या दिया उसने, इज द विंड हेड ऑन थर्ड टॉस। तो ई वो विंड है जो थर्ड टॉस में, यानी कि ये यहाँ पर हेड होगा, यहाँ पर हेड होगा, यहाँ पर हेड होगा और यहाँ पर हेड होगा, यानी कि थर्ड टॉस में जो हेड होगा वो ई इवेंट है। तो हमने यहाँ पर एस ले लिया सैंपल स्पेस व्हेन ए कॉइन इज टॉस्ड 3 टाइम्स एंड एस हमारे पास 8 आ गई और ई इज द इवेंट हेड ऑन थर्ड टॉस। तो क्या आ गया वो देखिए, यहाँ से एच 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 आ गया, एच टी एच आ गया और टी एच एच आ गया और टी टी एच आ गया, तो एन ई हो गया 4 और प्रोबेबिलिटी ऑफ ई हो गया 4/8 दैट इज इक्वल टू 1/2। नेक्स्ट क्या है, एफ इज द इवेंट हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस, और एफ जो इवेंट है वो क्या है, हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस। तो एक ये है हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस, ये वाली जो इवेंट है हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस ये, और एक ये है हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस। बाकी आप देखिए जितनी भी इवेंट्स हैं उनमें फर्स्ट टू टॉसेस में हेड नहीं है। तो ये आ गया हमारे पास एच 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 एंड एच एच टी, एन एफ टू हो गया तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ हो गई एन एफ अपॉन एन एस 2/8 इक्वल टू 1/4। अब हमने क्या निकालना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ किसके बराबर होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ निकालना है। अब देखिए जरा ई और एफ में कॉमन क्या है, एच एच एच, एक ही इवेंट कॉमन है एच एच एच।
तो ई इंटरसेक्शन एफ आ गया एच एच एच, एन ई इंटरसेक्शन एफ आ गया वन, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ आ गया एन ई इंटरसेक्शन एफ अपॉन एन एस इक्वल टू वन अपॉन एट। तो अब हम फार्मूला लगाएंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ इक्वल टू वन अपॉन एट अपॉन वन अपॉन फोर। तो वन अपॉन एट इंटू फोर अपॉन वन, फोर वन ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, तो हमारे पास आ जाएगी वन अपॉन टू। तो क्वेश्चन क्या था, फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ई अपॉन एफ व्हेन ए कॉइन इज टॉस्ड थ्री टाइम्स एंड इज द विंड हेड ऑन थर्ड टॉस एंड एफ इज द विंड हेड ऑन फर्स्ट टू टॉसेस।